दोस्तों ड्राइवर का लाइफ कितना मुश्किल है, चलिए आज आपको दिखाते हैं। ये देखिए ड्राइवर की ज़िंदगी में कैसा कैसा मोड़ आता है। हम लोग के लिए घर होता है, हम लोग इसी पे सोना बैठना खाना पीना सब होता है, और जब एक्सीडेंट होने के बाद गाड़ी का क्या हाल होता है। ये देखिए पूरा धज्जिया उड़ गया गाड़ी का, वो काफ़ी स्पीड में लगा है ये गाड़ी, और देख सकते हैं गाड़ी का जो पार्ट्स यहाँ था वो सब यहाँ पहुँच गया है। तो ये देखने से लग रहा है काफ़ी स्पीड है। ये भी ड्राइवर साहब है, ये भी गाड़ी बनाने आए हैं अपना, इनका दूसरा गाड़ी है इनका, तो इनका भी गाड़ी एक्सीडेंट हुआ था ना। दोस्तों ये देख करके हादसा लग रहा है कि नींद में हुआ होगा, काफ़ी स्पीड में हुआ होगा। हम जितने भी ड्राइवर भाई सबको यही कहेंगे कि नींद में गाड़ी ना चलाएं, आराम से चलाएं। अगर आपको नींद